स्वामी जी, अब नाक कान और गले की भी बात कर लेते हैं। शरीर का एक ऐसा अंग जो एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, इसका ताना बाना एक दूसरे के साथ ही है। इनमें से अगर किसी एक अंग में भी अगर रोग हुआ तो दूसरे अंग में भी इन्फेक्शन जाने की पूरी संभावना होती है। सबसे पहले बात गले की कर लेते हैं। गले और नाक से जुड़े हुए रोगों की अगर बात करें तो आप हमेशा ये कहते हैं कि जल नेति और सूत्र नेति ये गले के लिए, ये नाक के लिए रामबाण है। इसे करने का सही तरीका और आसान तरीका ये आज समझाएं, क्योंकि कई बार लोग छोटी छोटी मिस्टेक कर देते हैं। तो फिर क्या होता है कि सूत्र नेति करते वक्त उनके नाक में कई बार हल्की रगड़ हो जाती है, कभी कभी छिल जाता है। तो सही तरीका क्या है? खून आने लगता है जी। जी तो देखो, ये जो भी हम जलनेति आदि करते हैं ना, उससे पहले रात को या तो बादाम रोगन डाल लें जिनकी नाजुक प्रकृति है, या तो षडबिंदु तेल। और अणु तेल तो इतना अच्छा है, इसको यदि रात को डाल लेते हैं ना तो फिर सुबह उसकी रगड़ नहीं लगेगी। ये इसकी रात को ऐसे मुंह खोल के रखे, नाक में अंदर तक चला जाएगा। पूरा ये अंदर तक चला जाता है। मैं तो रोज सुबह सुबह उठते ही ये डालता हूँ। नाक में अणु तेल, आँख में आईग्रिड, कान में एयरग्रिड, सप्ताह में 1-2 बार जरूर डालता हूँ। फिर देखो, मुंह से श्वास लेना है, नाक से नहीं। और नाक में अब तो हमने ये ईजी बना दिया है। एक तो ये इसका पहले बता देता हूँ। मुंह से श्वास लेना कैसे, देखो ऐसे। ये तो नलका खुल गया लग रहा है दूसरी तरफ। ये जो है ना, हमने एक बहुत अच्छा पोट बनाया है इसका। ऐसे मुंह से सांस लेते हैं, ये जो जलनेति का लोटा है ना, इसको भी ऐसे लगाए तो टेढ़ा करना पड़ता है नाक, और मुंह से सांस लेना है ऐसे, और दूसरी तरफ से देखो ऐसे निकलने लगेगा। कमाल है। और पानी थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए ना स्वामी जी? अंदर चढ़ जाएगा, माथे में, कान तक चला जाएगा। हाँ, ऐसा ऐसा टेढ़ा करके रखेंगे ऐसे, थोड़ा नाक को ना ऐसे, और इधर लगाया दूसरी तरफ से। बहुत खूब। स्वामी जी से ये भी पता चल रहा है कि आपका दाया स्वर और बाया स्वर दोनों एकदम खुला हुआ है, मज़े से पानी की धार निकल रही है, कहीं कोई समस्या नहीं है।